सबलाई हान्छु बा सर भन्दिरा रेकर्ड फोटो इंगे ब्रो एकदम క్షేత్రలో मैच नल्ला मैच पोनाल పోవు अघि पनि त्यसै भन्न लास्टमा गर्दा पुरा मर्दै रहेको के नेपालीको उयो नि ఏంటంటే ನಮ್ಮ టీం ब्रो इरिकाल ब्रो நம்மளுக்கு உள்ள புல்லா अरे बाप रे बढ़िया लैंडिंग अरे दो स्क्वाड ரெண்டு ஸ்குவாட் வந்திருக்கீங்க स्प्लिट आउट நல்லா விளையாடுவாங்க ப்ரோ நாங்க இந்த ஸ்குவாட் வந்து ப்ரோ ரங்க நோவா ஜோர்ஜ் मिलिट्री बेस अयो गन भी नहीं मिला बट मार जोर विरा क्यों गन पनि भेटाउँदैन त एउटा पनि और किट माला ब्रो और तुम्हारा अटकाएंगे भाई एक आदमी आ रहा है ए भाई क्या काम कर रहे हो 16 मितला त मार्दै आइसक्यो त स्क्वाड यार मान्छे पुस गरिसक्यो कहाँ छ तिमी इ त छ नि हाम्रो आँखा गर्छ जस्ट मेरो अगाडि ओके पुस गरे क्या सामने मसँग त गन छैन जो नाइस दो नॉक आ जाओ लेट्स गो अगाडि छोडु ग्रेटा ओके अव हिंदी तमिल दिया ब्रो इसकी ऑलरेडी हो गई अब नेपाली स्क्वाड बाकी है ब्रो चलो फ्रंट में बंगाली स्क्वाड क्रॉस कर दिया मेरे पास तो गन भी नहीं है साला मेरे पास बीएस है थॉमसन कोई नहीं और स्क्वाड वो मार रहा देखो नहीं वही तो मेन है ब्रो नेपाली इधर आ गया क्लोज गयो दामी त्यहाँ नहीं लेना चलो ये है ना खाते ओए मैं तो खाते तो ये ना मैचिंग खाते रंडी मैचिंग पहिले गेम खेल्न सिकेर आइतन त्यसै मैले थर्का मार्दा चाहिँ एउटै गेम खेल्न हाउसमा मेरो हाउसमा भन म गेम खेल्न पहिला नम्बर मुझे गेम खाते मैचिंग ने पहिला गेम खेल्न सिक रन्टीको बारे अनि पछि च्यालेन्ज गर मैले दाइलाई ए पनि च्यालेन्ज कहाँ छ इधर से इधर साइड नहीं हो रहा लास्ट हां इधर मैं रिवाइव गरेको यहाँ दे ले मैच को प्यानले हान्नु पर्छ जस्तो जस्तो खाते मैचिंग ने खाते हो रन्टीको बानो पहिला मुझे गेम खेल्न सिक अनि मुझे मरिस खाते नेपाली टोली भाइ राम्रोसँग खेल्न सिक्के गए खाते र मुझे पहिला मुझे गेम खेल्न सिक्नु छैन मुझे सिक्नु फर्काउँदै बस्छ मुझे I got supplies. Probitya. रियल एनिमी है फ्लेयर कम काम किधर है भाई
Enemies ahead. मेरे को पाइप पे नामा चाहिए मेरे पास तो 30 खाली है। लोडिंग में देखने Go playing. Good. Young man, go playing. सिक्स एक्स कसलाई चाहिन्छ म बोकिदिएर मलाई मलाई बोकिदिएको छ। Let's go. EMP 45 ले फ्री फायर हानेको त्यतिकै टाउको देखाएर मर्यो त्यो। I got supplies. कौन मार दिया ब्रो अदर எடுத்துவீங்க ப்ரோ வரந்த எடுத்துவீங்க ப்ரோ என்னடா 90 புல்லட் பண்ணி தான் ப்ரோ இதுன்ட்டு को नेपाली हो हामी हैन त दुई हेर्न मेरो साथीहरु नेपाली हैन ஐயோ இந்த பாட்ட தானே இவ்வளவு தூரம் கரத்தி வரணும் பாட்ட தானே போட்டது ஏத்தம் ப்ரோ பைப் வேண்டாமா தண்ணி குடிச்சாங்க பைப் வேண்டாமா Let's go. प्लेयर करने आमो किधर है मेरे पास है नहीं वो ठीक है मेरे पास 5 पॉइंट आमो नहीं वाइट मैं पकड़ने के लिए मैं दिएगा पर मेरे को एक बैग मिल गई लैंटर्न मटेरियल पैक व्हाट इज दिस स्लो मत गिरा काच मांगे रो स्लो मत कर दो बटा ले पर मैं फ्लेयर मारेगा जल्दी जाके जल्दी आओ मेरे को लाई मन पर्छ केटी नेपाली गोरी काली ए मेरे के गाड़ी में उठा के चल जल्दी घर में चलो मैं फ्लेयर मारेगा जल्दी
Type in demo. इधर है नहीं इधर ए इंजे bro अंग Bro, बेडुतम bro 7. वेट को I got supplies. दियो थोड़ा दियो 40 दियो 40 40 एमो दियो 40 एमो मेरे को मैं भी दूंगा 5 कैम। मैले तल मैले सेकेन्ड फ्लोरमा उही फ्याक्दै थिएँ हेलो। के रे छको स्कोप चाहिए हैं? इधर है 3x 4x? 3x 6x दिएको 3x मा कन्भर्ट गर्दैछ 6x भी चाहिए मेरे को नहीं मैं तो नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। भाई ग्रोजा चाहिए, भाई ग्रोजा। मेरे को स्लिप एम डब्ल्यू चाहिए भाई दुईटा प्लेयर हो ब्रो। अँ हां नाइस वन। ओ मेरे को उयो छ मेरो हेलमेट बेस्ट के पनि छैन MK14 छ अरे बहुत मारो। चलो ब्रो ब्रो அது பாட்டு ப்ரோ அது लैक लैक AWM है तो तुम लेके जाओ हमके 14 ले ली रख। MK14 ले ली चला चला। चलो जाएंगे जैसे बाद में आगे आगेगा हाँ उधर फ्यूल नहीं है थोड़ा है इधर ज्यादा है फ्यूल पीछे आएगा ए मत मार लैक हो रहा है इधर गाड़ी इधर के पीछे गाड़ी एक में बैठ के बंदा है मारो पैर तो दारू। भाई एक स्टॉप करो भाई गाड़ी स्टॉप करो भाई Help! अरे मर गए। अच्छा, यस बढ़िया। हेल्प करो अरे एक गाड़ी एक गोली से सब मर गए। मरो Let's go. गाड़ी ले आउँछु हैन म गाडी लिएर आउँछु गाडी लिएर आउँछु गाडी Enemies
ahead! कोचिन के में बंदे होंगे ब्रो। कोचिङ के त भर्खर आएको थियो होला एक गाडीमा। अच्छा आदमी मारता है ना, वो लोग लग गया, हम लोग किल नहीं मिलेगा मेरे को। हाँ तुम लोग डैमेज दिया, मैं गाड़ी ब्लास्ट कर दिया। हाँ विलास कर दिया देखो। मैले यस्तो गोली हानेको त्यसलाई MK14 त उसको गाडी पड्केन यार। धुवा धुवा मात्रै बनाइदिएँ मैले। Form up on me! Enemies ahead! इधर कौन नहीं है? इधर ड्रप था हैन, ड्रप इधर था ना ड्रप। वो ड्रप Enemies इधर है। ahead! जोशपुर एरिया में उधर एक गाड़ी है। इधर गाड़ी है। हाँ गाड़ी है ऊपर। हैंड मरो सफायर कर। लैग हो रहा है, लैग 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 लैग। उधर एनिमी एनिमी। मारो मारो मारो। What the fuck was that? मेरे को स्लिप किल आया इधर। मेरे को भी एक ही किला है ना। इधर M24 था इसके पास। ये तो चला गया अभी। मेरे को एम डब्ल्यू चाहिए। तो गाड़ी के नीचे दब गया है। कैसे निकल गया ये गाड़ी? ओ नहीं जाएगा। एटेक्स कुछ नहीं मिला। चलो इधर से चलते। मैं सोचा एक गाड़ी से नॉक कर दे, गाड़ी भी नहीं नॉक किया। चलो जाएगा। अपनी गाड़ी ब्लास्ट है। अरे एक गाड़ी सेफ है। बैठो चलो। यंग नाला ड्रॉप Enemies ahead! Enemies ahead! ड्रॉप है उधर भाई, चलो। Let's go! Let's go! घर पे Enemies ahead! Enemies ahead! लैग हुआ लैग। नहीं लैग नहीं हुआ। लैग नहीं हुआ। मेरा फैरम ड्रॉप कर रहा है। चलो जाओ, किसको चाहिए ड्रॉप? मेरे को चाहिए। चलो चलते। गिली शूट था। गिल्ली सूट। जोधपुर एक राउंड मारो जोधपुर में। वही जा रहे मैं। हाँ उधर बंदे होंगे। सिर्फ 5 आदमी है।
उन लोग इधर ही आना पड़ेगा ना, चलो भाई इन लोग ऊपर ही बैठेंगे। लैग हुआ नहीं आई थिंक पीपल आर कमिंग फ्रॉम जोधपुर। लाग हुआ था, हम बोलेगा ठीक है। लाग हो रहा है, लाग हो रहा है। ओके स्टॉप करो इधर। हाँ अब नीचे से बंदे आएंगे। हाँ गाड़ी किधर? किधर Enemies ahead. आ रहा है इधर ही आएगा आने तो। ऊपर जा रहे हैं। हाँ इधर। हाँ अभी फायर मत करो ठीक है, Enemies थोड़ा ahead. क्लोज आएगा तो फायर करना। Enemies ahead. Enemies ahead. जा रहा है गाड़ी में जा रहा है। वो घर में जाके बैठेगा, घर में जाके बैठा है उन लोग। घर में जाके बैठा वो Enemies लोग, ahead. Enemies ahead. घर में बैठा। नहीं घर में नहीं नहीं वो भी सर्च कर फायर करो। उनको चेस करेंगे। आ रहा है किधर से आ रहा है? इधर नहीं, उधर रोड से घर में आ रहा है। आ रहा है इधर यार। कितना सरप्राइज देंगे ना, कसम से बोल रहा हूँ। इधर से ऊपर आएगा तो कसम से बोल रहा हूँ इतना सरप्राइज देगा मैं। हाँ फुल स्क्वाड पुलिस स्क्वाड आएगा। मिल गया दो को। मेरा इतना शूट खराब हो गया। क्लास टीम Enemies क्लास ahead. नहीं क्लास हो एक ही गया। है। नहीं मार दिया उसका भी अब एक ही आदमी आ गया ना। खत्म कर दे। ये देखो भाई, मैं इतना गाड़ी में डैमेज दिया, सब बाद में एक ही गोली से लेके चला गया आदमी। चलो भाई प्लान से मार। नहीं गाड़ी ले जाओ गाड़ी ले क्या वो ग्रेनेड डाला है। ठीक है क्यों डाला ग्रेनेड? गन से मारेंगे इसको। चलो नहीं बाद में हम लोग क्रॉस करेंगे तो मुश्किल है। नहीं नेट कौन कर रहा है ब्रो? हम कर रहे हैं। चलो इसके साथ टीम अप करते हैं ब्रो। चलो जाएगा गाड़ी ले जाओ। जल्दी आओ सीधे भाई। फ्यूल डालता है। मेरे पास तो किल भी नहीं है भाई, एक किल 2 किल है। हाँ इधर ले गया। 1 HP, लिटरली 1 HP। ऊपर मत एक HP से चल जा रे। चल 30